हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग ड्राइंग बनाने वाले हैं, स्पैरो ऑन द हैंड। तो उसके लिए सबसे पहले आप जितना बड़ा सर्कल ड्रॉ कर सके उतना बड़ा सर्कल ड्रॉ कर लीजिए। देन नीचे हैंड बनाने के लिए हम ऐसे डिज़ाइन करेंगे। इरेजर की हेल्प से ये वाला पार्ट इरेज कर देंगे और थोड़ा सा उसको नीचे करेंगे और नीचे से हैंड यहाँ लाएंगे और ऊपर पार्ट बनाने के लिए ऐसे करेंगे। देन सबसे पहले थंब बनाने के लिए आप उसका नेल बना लीजिए। एक लाइन नीचे लाते हो, उसके बीच में से एक और लाइन बीच में ले आएंगे और आप सबसे पहले हम फिंगर बनाएंगे जिस पे स्पैरो है। उसके लिए आप ऐसे एक लाइन लीजिए, उसको थोड़ी सी आप पतली कीजिए। देन अब हम आपने देखा होगा फिंगर, फिर उससे छोटी फिंगर्स होती है। तो अब हम अलग अलग फिंगर्स बनाएंगे। तो आपको कुछ इस तरह से फिंगर्स बनानी है, ऐसे 4 फिंगर्स बनानी। लास्ट वाली फिंगर बनाते हैं आपको उसको थोड़ा सा अंदर की तरफ लेकर आना है और बीच में से एक लाइन ले जाते हैं, उसको नीचे वाले पॉइंट से ज्वाइन कर देना है। अब हम है ना धीरे धीरे पहले हम बीच में नेल्स बनाएंगे गाइज, और फिर दोनों साइड की लाइन से उसको ज्वाइन कर देंगे। देखिए इस तरह से हमें इसका पूरा हैंड कंप्लीट करना है। पहले बीच में नेल्स, देन दोनों साइड से उसको ज्वाइन कर देना है। फर्स्ट फिंगर पे स्पैरो बनाने के लिए आपको ऐसे लाइन ले जानी है और वी बनाते हो इसकी चोंच और इसका मुंह ऐसे, और नीचे से आपको एक लाइन लेकर जानी है। थोड़ा सा इसको ऐसे जिगजैग करना है नीचे से और ऐसे कर देना है। इसके आइज बनाने के लिए एक सर्कल बनाइए और ऊपर इसके आईब्रो ऐसे, और वी को इसको ऐसे ज्वाइन कर दिए ताकि पूरी चोंच कंप्लीट हो जाए। सो देखिए, और नीचे लेग्स बनाने के लिए एक लाइन ड्रॉ कर देंगे और इस तरह का डिज़ाइन दे देंगे। और अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप आता है, आप चाहे तो अब इसमें अब आप चाहे तो इसमें कलर भी कर सकते हैं और शेडिंग भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे शेडिंग ऑप्शन चूज़ कर रही हूँ और मैं स्पैरो में ग्रे कलर प्लस वाइट कलर की हेल्प से शेडिंग दे सकती हूँ। आप चाहे तो ब्राउन कलर की हेल्प से भी शेडिंग दे सकते हैं। और सर्कल के आउटलाइन में हम ग्रे कलर की हेल्प से शेडिंग देंगे, ग्रे प्लस वाइट। सो अब मैं आपको एक लास्ट में टिप बताऊंगी, अभी बता दूंगी, बस आप वीडियो में बने रहें और वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर दबाना ना भूलिएगा ताकि मेरे को आपका आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। सो अब टिप बताने का मौका आ चुका है, तो चलिए टिप समझते हैं। ध्यान से समझिएगा टिप क्या है। सो टिप ये है कि आप सोचोगे मैं वाइट कलर बार बार क्यों यूज़ करती हूँ। तो वाइट कलर से क्या होता है, हमारी जो ड्राइंग है वो लुकिंग वाइज बहुत सुंदर लगती है। साथ ही हमारा जो कलर है वो इजीली ब्लेंड हो जाता है, उसकी लुकिंग, उसकी टेक्सचर बहुत ही सुंदर आती है। अगर आपके पास वाइट कलर ना हो तो इसके लिए मैं आपको ऑप्शन बता रही हूँ, तो ध्यान से सुनिएगा। सो अगर आपके पास वाइट कलर नहीं है तो आप कोई सा भी टिश्यू पेपर और नॉर्मल पेपर जिस पे अपन लिखते हैं उसको फोल्ड कर दीजिए और उसकी हेल्प से ब्लेंड करिए, या फिर कोई कॉटन या फिर हैंकरचीफ यानी रुमाल की हेल्प से आप उसको ईजिली ब्लेंड कर सकते हैं। सो मैंने वहाँ पे वाइट कलर की हेल्प से पूरा ब्लेंड कर दिया है और अब हम सीधा हैंड पे चलते हैं। तो हैंड पे मैं स्किन कलर के हेल्प से शेडिंग दूंगी। सो आप सोचेंगे यहाँ पे वाइट कलर क्यों नहीं यूज़ लिया, क्योंकि स्किन कलर ऑलरेडी बहुत लाइट होता है। और आपको यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि आपको नील्स के उधर थोड़ा स्किन कलर डार्क करना है। और ये देखिए मेरा स्किन कलर पूरे हैंड के आउटलाइन पे मैं कर रही हूँ। सो आपको पूरी ध्यान के साथ इसे पूरा मन लगा के कंप्लीट करना है। और अब मैं बिना कुछ शेड दिए नेल्स में सीधा पिंक कलर फिल कर दूंगी, और जो नीचे आपको बेल्ट वो दिख रहा है उसमें मैं आपको पिंक कलर फिल कर देना है। ब्लैक कलर की हेल्प से कोई थोड़ी थोड़ी लाइंस हैंड पे, फिंगर्स पे इस तरह से कुछ कर दीजिए ताकि हमारा हैंड रियल लगे, हमारे हैंड पे भी होती हैं। तो अब हम लुकिंग वाइज बैकग्राउंड अच्छा करने के लिए मैं यहाँ पे कुछ हर्ट्स बना रही हूँ और उसको नीचे से कुछ इस तरह थोड़ी सी कर्व लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, जिगजैग या कर्व लाइन कुछ भी कह सकते हैं। तो आप चाहे तो इस पर पीछे स्टार्स या फिर ऐसे ही छोड़ सकते हैं, इट्स ऑप्शनल। तो लुकिंग वाइज बहुत सुंदर लगेगा हमारे कंप्लीट होने के बाद। और गाइज आप देख सकते हैं ये हमारा फाइनल लुक, हमारी ड्राइंग कितनी अमेजिंग और कितनी ऑसम लग रही है। सो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसी आपकी बनी ड्राइंग। बाय।